हाय फ्रेंड्स ये सवाल डायरेक्ट रेलवे ग्रुप डी में आया हुआ है और ये बोर्डमास पे बेस्ड सवाल है और बहुत ही इजी सवाल है। लाइक बोर्डमास में हम पहले डिवाइड करेंगे, फिर मल्टीप्लाई करेंगे और फिर सब एडिशन फिर सब्सट्रैक्शन करेंगे। तो यहाँ पे ये डिवाइड है और ये मल्टीप्लाई है और ये एडिशन, ये सब्सट्रैक्शन है। तो सबसे पहले हम डिवाइड करेंगे तो 3 में 27 से डिवाइड देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 9। देन लिखेंगे 27 इंटू 0 प्लस 1। अब यहाँ पे हम डिवाइड के बाद मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई मेरा 27 को 0 से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो 27 को 0 से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो मेरा 0 ही आ जाएगा, यानी कि 0 प्लस 1 हो जाएगा। अब ये -0 है तो ये तो ख़त्म हो जाएगा। अब मेरे को एडिशन करना होगा, 9 + 1 करेंगे 10, तो हमारा आंसर आ जाएगा 10। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस।